क्या मजेदार लाइटिंग है क्लिफ्टन में। जापान के जैसा लाइटिंग किसी में कहीं नहीं है, बहुत मजेदार लाइटिंग है। घूमना हो गया, घूमना हो गया। अरे अरे हम सब एक साथ निकलो यार, वीडियो यार सुनना, एक साथ वीडियो निकालना ना। हाँ ये क्या? ये कम सब है, एक साथ वीडियो निकालना सब एक साथ ना। ठीक है ठीक है ठीक है। संजय और बाद में लौटा नहीं। दुनिया पे बेसिक में, दुनिया पे बेसिक में, दुनिया पे बेसिक में। Haran. लोग सब यहाँ थे संजय संजय भाई। अरे सब घूमो घूमो, क्या कर रहा है, घूमो। निकल जा रहा क्या? अरे हैप्पी दुर्गा पूजा यार, हैप्पी दुर्गा पूजा। अरे हैप्पी दुर्गा पूजा। हम एक ड्यूटी हो गया, अब तो हम डबल चल रहा है हम लोग का, डबल इनकम। मैं अब इंतजार कर रहा हूँ ड्यूटी के लिए। रात भर चलाएगा क्या है, एक तो मार लेगा चलाते रहेगा। तो निकल जा रहा क्या? निकल जा रहा क्या? क्या लाइटिंग है क्लिफ्टन का, क्लिफ्टन है। ठीक है निकले। बीच में मैं समझ फोन किया था तो तुम अच्छा है, तो हम दारू पी रहा था रूम में। अच्छा है तो ठीक है, अब तो तुम्हारा चक्कर में तो ड्राइवर पक्का खबर देगा बोला, फिर अच्छा बात है, अच्छा बात बोल दिया आपको। नहीं आते वो लोग बहुत अच्छा है, हम सारा मस्ती कर दिया ना। क्या जो हो गया छोड़ो, वो बात छोड़ो, आज खुशी कर दी ना। हाँ ठीक है।